हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे स्टडी फार्मा मेडिसिन में। आज हम कफनेल डीएक्स सिरप के बारे में बात करेंगे जो सूखी खांसी में उपयोग किया जाता है। साथ में सर्दी, नाक का बहना, मुंह से खराश आना, सांस लेने में दिक्कत आदि। जिसमें डेक्सामेथासोन HCl 15 mg, फिनाइलफायरिन HCl 5 mg और क्लोरोफेनामाइन मैलेट 2 mg होता है। और सैक बेल बिफोर यूज। यह फार्मा ग्रोथ फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। और कफ टेक्स LS सिरप, यदि पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत हो रही हो तो यह कफ टेक्स LS सिरप दे सकते हैं, जिसमें एम्ब्रोक्सोल HCl गुआफेंसिन और लीवोसल्ब्यूटामॉल सल्फेट होता है। और यदि कफनेल डीएक्स सिरप नहीं अवेलेबल होता है तो यह अस्थाकांड डीएक्स सिरप ले सकते हैं या फिर जेडेक्स SF जो कफ सिरप है और इसमें शुगर फ्री भी होती है। यह सिरप शुगर वाले पेशेंट को सूटेबल होता है। और यदि मरीज को ज़्यादा समस्या है तो पेशेंट टैबलेट भी ले सकता है। टैसिन DMR, जिसमें डेक्सामेथासोन और सिटाइजिन, फिनाइलफायरिन, एम्ब्रोक्सोल गुआफेंसिन होता है, जो सिनकेन कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। जिसमें डेक्सामेथासोन HCl 15 mg, सिटाइजिन HCl 5 mg, फिनाइलफायरिन HCl 10 mg और एम्ब्रोक्सोल HCl 30 mg, गुआफेंसिन 100 mg होता है। थैंक यू।